बिसमिलान क्या हाल है ठीक हुआ उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे तो आज मैं लेके आई हूँ रेसिपी दाल और चिकन की शामी कबाब तो दाल चिकन की शामी कबाब बनाएंगे हम ये दाल मैंने ले ली है आधा किलो तो इसको मैंने चार घंटे पहले अच्छी तरह माश करके तो भगव दिया था तो अब अच्छी तरह ये फूल चुकी है ये देखें ऐसे ये टूट रही है तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिसमीम ये ले लिया है मैंने प्रेशर तो प्रेशर के अंदर डाल देंगे ये दाल बिसमीम और ये डाल देंगे प्याज़ तो ये ले लिए हैं मैंने दो से तीन छोटे छोटे हैं कड़ी पत्ते तो ये डाल देंगे ये बाद में निकाल देना इसको ये डाल देंगे अदरक इससे मैंने कूट लिया था तो ये डाल देंगे लहसुन थोड़ा ज़्यादा है इसको और ये है चिकन 700 ग्राम तो ये मैंने डाल दिया डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च दो चम्मच तो ये मैंने एक चम्मच मैंने नमक का डाल दिया कम ज्यादा हो तो फिर कुछ नीचे कर सकते हैं लेकिन कितना हम डालेंगे तो ये हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और ये है कुटा हुआ खुश्क धनिया डेढ़ टेबल स्पून दो मोटी इलाची तो ये ऐड कर दी है मैंने अभी इसमें हम डाल देंगे ऐड कर देंगे पानी तो पानी इतना डालना है कि दाल अच्छे से डीप हो जाए तो ये मैं ऐड कर दूंगी दालचीनी के दो स्टिक ये इंच की स्टिक है तो ये डाल देंगे अब हम इसको बंद करते हैं कुक तो कर लेंगे दस से पंद्रह मिनट तक और प्रेशर में ना रखनी हो तो वैसे देज की मैं रखें तो बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे अब इसको लगेंगे दस मिनट दस से ज़्यादा नहीं है दाल अच्छे से गल चुकी होगी तो ये देखें मैंने दस मिनट सीटी लगाई है और दाल अच्छी तरह ये देखें मैं दिखाती हूँ देखें अभी थोड़ा सा पानी मुझे इसके अंदर ये देखें अच्छे से गाल चुकी है बहुत ही ज़बरदस्त ये गली हुई है तो ये पानी को खुशक करना है तो ये मैं ले लूँगी परात पानी खुशबू हो गया अब ले लेंगे परात प्रात में ये निकाल लेंगे हम इसमें डालेंगे सब्ज मिर्च ये मैंने सबज मिर्च ले ली है तो अब इसको ब्रिक ब्रीक काट लिया तो ये डाल देंगे तो अब डालेंगे जीरा एक टेबल स्पून जीरे का मैंने डाल दिया है तो ये डालूंगी मैं चिकन पाउडर तो हाफ टी स्पून चिकन पाउडर डाल दिया है इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है ऐसा इस तरह का ये घोटना तो इसको मैच करते हैं गोश्त तो आप हड्डी वाला ले लें हड्डी बगैर इतना मज़ा नहीं आता जितना हड्डी वाले गोश्त का मज़ा आता है तो मैंने ये हड्डी वाला कुछ लिया है कुछ बॉन लिया है तो अब इस तरह करके मैश कर लेंगे और हड्डियां इसकी निकाल देंगे इस तरह करके ये देखें अगर बैटर थोड़ा सा नरम लगे तो थोड़ा सा बेसन तवे से भून के थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके तो वो इसमें डाल दें तब ये लेमन एक ले लिया मैंने ले लिया और इसमें ये निचोड़ देंगे इसका जूस निकाल देंगे तो अब इसको करते हैं मिक्स अब ले लेंगे ग आई।, आई ले लेने या घी लेने इस तरह हाथ में लगा के इस तरह करके तो ये हम टिक्किया बना लेंगे इस तरह करके पे ना किनारे इसके गलाई च ले ले लेंगे, इस तरह करके तो ये हमारी टिक्कियाँ माशा सारी बन गई है तो ये देखें माशाला से ढेर सारी बन गई है तो इस तरह मैंने फ्रीज़ करनी है ये इस तरह फ्रीज़ करेंगे पहले नीचे रखी है टिक्कियाँ और उसके ऊपर ये पेपर बिछाया उसके ऊपर फिर तय लगा दी उसके ऊपर फिर पेपर उसके ऊपर फिर तय लगा दी इस तरह ही करके ना तो हमने ये रख ली है तो हम इसको फ्रीज़ करेंगे कल को हमारे गेस्ट आने ने मेरे बेटे के तो घर को निकाल के तो फिर फ्राई करेंगे और पेश करेंगे तो ये इस तरह करके तो ये मैं रखूँगी फ्रीज़र में फ्रीज कर लूंगी और ये मैं अब फ्राई करके दिखाती हूँ तो ये अब फ्राई कर लेंगे <स्तुण्रागे> <स्तुण> तो इसी तरह ही बना के फ्रीज कर लें रमज़ान शरीफ के लिए और बस तारीख के वक्त दस पंद्रह मिनट पहले निकाल के बाहर रख लें तो फ्राई करें तो अब निकाल लेते हैं तो ये देखें माशाल्लाह सिर्फ ज़बरदस्त बन गई है बहुत आपको बहुत पसंद आएगी तो उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी वो तो लाइक करना ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना और चैनल पे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना तो जरूर बनाइएगा ये देखें मैं एक तोड़ के भी दिखाती हूँ अभी तो बहुत गर्म है ये देखें बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट और बहुत ही जबरदस्त मजेदार करारी ये बनके तैयार हो गई है तो अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा मुझे अपनी दुआ में याद जरूर हैं फिर अगली वीडियो के साथ हल्ला हाफिज